पाकिस्तान का जब से जन्म हुआ है अमेरिका उसकी पीठ थपथपाता रहा है। सचमुच में देश का बंटवारा साम्राज्यवादियों की चाल थी। शीत युद्ध का सहारा लेकर और ये सोच करके पाकिस्तान साम्यवाद के विरुद्ध एक मोर्चा बनेगा, अमेरिका ने उसे शस्त्र दिए, समझौता किया। जब पहला अमेरिका का और पाकिस्तान का समझौता हुआ था तो देश में व्यापक रोष पैदा हुआ था। वो राष्ट्रीय संकल्प को प्रकट करती कविता है, एक नहीं दो नहीं करो बीसों समझौते, जो पाकिस्तान से कहा गया है। एक नहीं दो नहीं करो बीसों समझौते पर स्वतंत्र भारत का मस्तक नहीं झुकेगा। अगणित बलिदानों से अर्जित यह स्वतंत्रता, अगणित बलिदानों से अर्जित यह स्वतंत्रता, शिव श्रेद शोणित से सिंचित यह स्वतंत्रता, त्याग तेज तप बल से रक्षित यह स्वतंत्रता, दुखी मनुजता के हित अर्पित यह स्वतंत्रता। इसे मिटाने की साजिश करने वालों से कह दो चिंगारी का खेल पूरा होता है। इसे मिटाने की साजिश करने वालों से कह दो चिंगारी का खेल बुरा होता है, औरों के घर आग लगाने का जो सपना वह अपने ही घर में सदा खड़ा हो। अपने ही हाथों तुम अपनी कब्र न खोदो, अपने ही हाथों तुम अपनी कब्र न खोदो, अपने पैरों आप कुल्हाड़ी नहीं चलाओ। ओ नादान पड़ोसी अपनी आंखें खोलो, आजादी अनमोल न इसका मोल लगाओ। पर तुम क्या जानो आजादी क्या होती है, पर तुम क्या जानो आजादी क्या होती है, तुम्हें मुफ्त में मिली न कीमत गई चुकाई। अंग्रेजों के बल पर दो टुकड़े पाए हैं, मां को खंडित करते तुमको लाज लाज। अमरीकी शस्त्रों से अपनी आजादी को दुनिया में कायम रख लोगे यह मत समझो, अमरीकी शस्त्रों से अपनी आजादी को दुनिया में कायम रख लोगे यह मत समझो, 10-20 अरब डॉलर लेकर आने वाली बर्बादी से तुम बच लोगे यह मत समझो। धमकी जिहाद के नारों से हथियारों से कश्मीर कभी हथियार लोगे यह मत समझो, हमलों से अत्याचारों से संहारों से भारत का शीश झुका लोगे यह मत समझो। अमरीकी शस्त्रों से अपनी आजादी को दुनिया में कायम रख लोगे ये मत समझो, 10-20 अरब डॉलर लेकर आने वाली बर्बादी से तुम बच लोगे ये मत समझो। धमकी जिहाद के नारों से अत्याचारों से धमकी जिहाद के नारों से हथियारों से कश्मीर कभी हथियार लोगे ये मत समझो, हमलों से अत्याचारों से संहारों से भारत का शीश झुका लोगे ये मत समझो। जब तक गंगा की धार, जब तक गंगा की धार सिंधु में ज्वार, अग्नि में जलन सूर्य में तपन शेष, स्वातंत्र समर की वेदी पर अर्पित होंगे अगणित जीवन यौवन अशेष, अमरीका क्या संसार भले ही हो विरुद्ध, कश्मीर पर भारत का ध्वज नहीं झुकेगा। एक नहीं दो नहीं, एक नहीं दो नहीं करो बीसों समझौते पर स्वतंत्र भारत का निश्चय नहीं रुकेगा। अब एक और पुरानी कविता है, मैं शंकर का वह क्रोधा नल कर सकता, जगती क्षार क्षार डमरू की वह प्रलय ध्वनि हूं, जिसमें नचता भीषण संहार रणचंडी की अतृप्त प्यास, मैं दुर्गा का उन्मत्त हास, मैं यम की प्रलयंकर पुकार, जलते मरघट का धुआंधार, फिर अंतरतम की ज्वाला से जगती में आग लगा दूं मैं, यदि धधक उठे जल थल अंबर, जड़ चेतन तो कैसा विस्मय, हिंदू तन मन हिंदू जीवन रगर हिंदू। मैं आदि पुरुष निर्भयता का वरदान लिए आया भूपल, पै पीकर सब मरते आए, मैं अमर हुआ लो विष पीकर,
मैं आदि पुरुष निर्भयता का वरदान लिए आया, भू पर पै पीकर सब मरते आए, मैं अमर हुआ, लो विष पीकर अधरों की प्यास बुझाई है, मैंने पीकर वह आग प्रखर हो जाती दुनिया भस्म साथ, जिसको पल भर में ही छूकर भय से व्याकुल फिर दुनिया ने प्रारंभ किया मेरा पूजन, मैं नर नारायण नीलकंठ बन गया, न इसमें कुछ संशय, हिंदू तन मन हिंदू जीवन रग रग हिंदू, मैं अखिल विश्व का गुरु महान देता विद्या का, मैं अखिल विश्व का गुरु महान देता विद्या का अमरदान, मैंने दिखलाया मुक्ति मार्ग, मैंने सिखलाया ब्रह्म ज्ञान, मेरे वेदों का ज्ञान अमर, मेरे वेदों की ज्योति प्रखर, मानव के मन का अंधकार क्या कभी सामने सखका सहर, मेरा स्वर नभ में घर घर, सागर के जल में चहर चहर, इस कोने से उस कोने तक कर सकता जगती सौरभ मय, हिंदू तन मन हिंदू जीवन रग रग हिंदू मेरा परिचय। मैं तेज पुंज तमलीन जगत में फैलाया मैंने प्रकाश, जगती का रच करके विनाश कब चाहा है निज का विकास, शरणागत की रक्षा की है मैंने अपना जीवन देकर, विश्वास नहीं यदि आता तो साक्षी है इतिहास अमर, यदि आज देहली के खंडहर सदियों की निद्रा से जगकर गुंजार उठे ऊंचे स्वर से हिंदू की जय, तो क्या विस्मय, हिंदू तन मन हिंदू जीवन रग रग हिंदू मेरा। दुनिया के वीराने पथ पर जब जब नर ने खाई ठोकर, दुनिया के वीराने पथ पर जब जब नर ने खाई ठोकर, दो आंसू शेष बचा पाया, जब जब मानव सब कुछ खोकर, मैं आया तभी द्रवित होकर, मैं आया ज्ञान दीप लेकर, भूला भटका मानव पथ पर चल निकला सोते से जगकर, पथ के आवर्तों से थककर, जो बैठ गया आधे पथ पर, उस नर को राह दिखाना ही मेरा सदैव का दृढ़ निश्चय, हिंदू तन मन हिंदू जीवन रग रग हिंदू मेरा। मैंने छाती का लहू पिला, पाले विदेश के सुदित लाल, मैंने छाती का लहू पिला, पाले विदेश के क्षुदित लाल, मुझको मानव में भेद नहीं, मेरा अंतस्थल वर विशाल, जग से ठुकराए लोगों को, लो मेरे घर का खुला द्वार, अपना सब कुछ हूं लुटा चुका, फिर भी अक्षय है धनागार, मेरा हीरा पाकर ज्योतित परकियों का वह राज मुकुट, यदि इन चरणों पर झुक जाए कल वह किरीट, तो क्या विस्मय, हिंदू तन मन हिंदू जीवन रग रग मेरा। मैं वीर पुत्र मेरी जननी के, जगती में जौहर अपार, अकबर के पुत्रों से पूछो क्या याद उन्हें मीना बाजार, क्या याद उन्हें चित्तौड़ दुर्ग में जलने वाली आग प्रखर, जब हाय सहस्त्रों माताएं तिल तिल कर जल कर हो गई अमर, वह बुझने वाली आग नहीं रग रग में उसे समायो, बुझने वाली आग नहीं रग रग में उसे समाये हूं, यदि कभी अचानक फूट पड़े विप्लव लेकर, तो क्या विस्मय, हिंदू तन मन हिंदू जीवन को गुलाम होकर, स्वतंत्र मैंने कब चाहा है कर लूं जग को गुलाम, मैंने तो सदा सिखाया है करना अपने मन को गुलाम, गोपाल राम के नामों पर कब मैंने अत्याचार किया, कब दुनिया को हिंदू करने घर घर में नरसंहार किया, कोई बतलाए काबुल में जाकर कितनी मस्जिद तोड़ी, भूभाग नहीं शत शत मानव के हृदय जीतने का निश्चय, हिंदू तन मन हिंदू जीवन रग रग हिंदू। अंत में मैं एक बिंदु परिपूर्ण सिंधु है यह मेरा हिंदू समाज, मेरा इसका संबंध अमर में व्यक्ति और यह है समाज, इससे मैंने पाया तन मन, इससे मैंने पाया जीवन, मेरा तो बस कर्तव्य ही कर दूं सब कुछ इसके अर्पण, मैं तो समाज की थाती हूं, मैं तो समाज का हूं सेवक, मैं तो समष्टि के लिए व्यष्टि का कर सकता बलिदान, अब है हिंदू तन मन हिंदू जीवन रग रग हिंदू मेरा। भरी दोपहरी में अधियारा, सूरज परछाई से हारा, अंतरतम का नेह निचोड़े, बुझी हुई बाती सुलगाए, आओ फिर से दिया जलाए, हम पड़ाव को समझे मंजिल, दूर हुआ लक्ष्य हुआ आंखों से ओझल, वर्तमान के मोह पाश में आने वाला कल न भुलाए, आओ फिर से दिया जलाए,
आओ फिर से दिया जलाएं। आहुति बाकी, आहुति बाकी यज्ञ अधूरा, अपनों के विघ्नों ने घेरा, अंतिम जय का वज्र बनाने नव दधीचि हड्डियां गलाएं। आओ फिर से दिया जलाएं, आओ फिर से दिया जलाएं। इसी श्रृंखला में एक और कविता है, आग सिंधु में द्वार उठा है, नगपति फिर ललकार उठा है, कुरुक्षेत्र के कण कण से फिर पांचजन्य हुंकार उठा है, शत शत आघातों को सहकर जीवित हिंदुस्तान हमारा, जग के मस्तक पर रोली सा शोभित हिंदुस्तान हमारा, दुनिया का इतिहास पूछता रोम कहाँ यूनान कहाँ है, दुनिया का इतिहास पूछता रोम कहाँ यूनान कहाँ है, घर घर में शुभ अग्नि जलाता वह उन्नत ईरान कहाँ है, दीप बुझे पश्चिमी गगन के व्याप्त हुआ बरबर अंधियारा, किंतु चीर कर तमकी छाती चमका हिंदुस्तान हमारा, हमने उनका स्नेह लुटाकर पीड़ित ईरानी पाले हैं, हमने उनका स्नेह लुटाकर पीड़ित ईरानी पाले हैं, निज जीवन की ज्योति जला मानवता के दीपक बाले हैं, जग को अमृत का खट देकर हमने विष का पान किया था, मानवता के लिए हर्ष से अस्थि वज्र का दान किया था, जब पश्चिम ने वन फल खाकर छाल पहनकर लाज बचाई, तब भारत से सामगान का स्वर्गिक स्वर था दिया सुनाई, अज्ञानी मानव को हमने दिव्य ज्ञान का दान दिया था, अंबर के ललाट को चूमा अतल सिंध को छान लिया था, साक्षी है इतिहास प्रकृति का तप से अनुपम अभिनय होता, पूरब में उगता है सूरज पश्चिम के तम में लय होता, विश्व गगन पर अगणित गौरव के दीपक अब भी जलते हैं, विश्व गगन पर अगणित गौरव के दीपक अब भी जलते हैं, कोटि कोटि नयनों में स्वर्णिम युग के शत सपने पलते हैं, किंतु आज पुत्रों के शोणित से रंजित वसुधा की छाती, किंतु आज पुत्रों के शोणित से रंजित वसुधा की छाती, टुकड़े टुकड़े हुई विभाजित बलिदानी पुरखों की थाती, कण कण पर शोणित बिखरा है पग पग पर माथे की रोली, इधर मन सुख की दीवाली और उधर जनधन की होली, ये बंटवारे की पृष्ठभूमि में लिखी गई कविता है। किंतु आज पुत्रों के शोणित से रंजित वसुधा की छाती, टुकड़े टुकड़े हुई विभाजित बलिदानी पुरखों की थाती, कण कण पर शोणित बिखरा है पग पग पर माथे की रोली, इधर मने सुख की दीवाली और उधर जनधन की होली, मांगों का सिंदूर चिता की भस्म बना हा हा खाता है, अगणित जीवन दीप बुझाता पापों का झोंका आता है, तट से अपना सर टकराकर झेलम की लहरें पुकारती, यूनानी का रक्त दिखाकर चंद्रगुप्त को है कुहार, रो रो कर पंजाब पूछता किसने है दोआब बनाया, रो रो कर पंजाब पूछता किसने है दोआब बनाया, किसने मंदिर गुरुद्वारों को अधर्म का अंगार दिखाया, खड़े देहली पर हो किसने पौरुष को ललकारा, किसने पापी हाथ बढ़ाकर माता मुकुट उतारा, कश्मीर के नंदन वन को किसने है सुलगाया, आज तक सुलग रहा है, कश्मीर के नंदन वन को किसने है सुलगाया, किसने छाती पर अन्यायों का अंबार लगाया, आग खोल कर देखो घर में भीषण आग लगी है, धर्म सभ्यता संस्कृति खाने दानव क्षुदा जगी है, हिंदू कहने में शर्माते दूध ल जाते लाज न आती, घोर पतन है अपनी माँ को माँ कहने में पटती छाती, हिंदू कहने में शर्माते दूध ल जाते लाज न आती,
घोर पतन है अपनी माँ को माँ कहने में फटती छाती, जिसने रक्त पिलाकर पाला, क्षण भर उसकी ओर निहारो, सूनी सूनी मांग निहारो, बिखरे बिखरे केश निहारो, जब तक दुशासन है बैणी कैसे बंध सकती है, जब तक दुशासन है बैणी कैसे बंध सकती है, कोटि कोटि संतति है माँ की लाज न लुट सकती। इस तरह से कविताएं मैंने भारत में कहीं पढ़ी नहीं है। मैं कविताएं लिखता रहा हूं बचपन से, ये बात सच है। तो कविता से मेरा पुराना नाता है, पैतृक विरासत में मुझे कविता मिली है, लेकिन मैंने संख्या में कविताएं बहुत कम लिखी है। बहुत दिन पहले कॉलेज के विद्यार्थी के रूप में, और सचमुच में डॉक्टर शिवमंगल सिंह सुमन से प्रेरणा लेकर, उन्होंने भी हमारा आगे कविता लिखी थी, लेकिन उनकी विचारधारा से मेरा मतभेद था। मैंने उसे दूसरे रूप में लिखा। कोटि कोटि आपुल हृदयों में सुलग उठी है जो चिनगारी, अमर आग है, अमर आग है। ये हिमालय के वर्णन से शुरू होती है। उत्तर दिश में अजित दुर्ग सा जागरूक प्रहरी युग युग का, मूर्तिमंत स्थैर्य धीरता की प्रतिमा सा, अटल अडिग नगपत विशाल है। उत्तर दिश में अजित दुर्ग सा जागरूक प्रहरी युग युग का, मूर्तिमंत स्थैर्य धीरता की प्रतिमा सा, तलवडिग नगपति विशाल है। नभ की छाती को छूता सा कीर्ति पुंज सा, दिव्य दीपकों के प्रकाश में झिलमिल झिलमिल दीपित माँ का पूज्य भाल है। कौन कह रहा है? कौन कह रहा उसे हिमालय, कौन कह रहा उसे हिमालय, वह तो हिमावृत ज्वाला गिरी, अरुण कणकण गब्वर कंदर कुंजित ध्वंत कर रहा अब तक डिम डिम डमरू का भैरव स्वर। गौरी शंकर के गिरि गब्वर शैल शिखर निर्झर वन उपवन तरुतन दीपित, शंकर के तीसरे नयन की प्रलय वन्य से जगमग ज्योतित, जिसको छूकर क्षण भर में ही काम रह गया था मुट्ठी भर, जिसको छूकर क्षण भर में ही काम रह गया था मुट्ठी भर, यही आगले प्रतिदिन प्राची अपना अरुण सुहाग सजाती, यही आगले प्रतिदिन प्राची अपना अरुण सुहाग सजाती, और प्रखर दिनकर की कंचन काया इसी आग में पलकर निश निश दिन दिन जल जल प्रतिपल सृष्टि प्रलय पर्यंत तमावृत जगती को रास्ता दिखाती, यही आगले हिंदू महासागर की छाती है धधकाती, यही आगले हिंदू महासागर की छाती है धधकाती, लहर लहर तक ज्वाल लपटपन पूर्व पश्चिमी घाटों को छू, सदियों की हतभाग्य निशा में सोए शिलाखंड सुलगाती, जिसका कुछ उष्ठिष्ट मात्र बर बर पश्चिम ने दया दान सा, निज जीवन को सफल मान कर कर पसार कर सिर आंखों पर धार लिया, वेद वेद के मंत्र मंत्र में, वेद वेद के मंत्र मंत्र में, मंत्र मंत्र की पंक्ति पंक्ति में, पंक्ति पंक्ति के अक्षर स्वर में दिव्य ज्ञान आलोक प्रदीपित, सत्यम शिवम सुंदरम शोभित, कपिल कांति और जैमिनी की स्वानुभूति का अमर प्रकाशन, विशद विवेचन प्रत्यालोचन, ब्रह्म जगत माया का दर्शन, कोटि कोटि कंठों में गूंजा जो अति मंगलमय स्वर्गिक स्वर, अमर राग है, अमर राग है, कोटि कोटि आकुल हृदयों में सुलग उठी है जो चिनगारी, अमर राग है, अमर राग है। इसका दूसरा है यही आग, यही आग सरयू के तट पर दशरथ जी के राजमहल में घन समूह में चपचपलासी प्रकट हुई प्रज्वलित हुई थी,
दैत्य दानवों के अधर्म से पीड़ित पुण्य भूमिका जन जन संकित मन मन त्रसित विप्रकुल मुनि वरगण बोल रही अधर्म की तूती दुष्टर हुआ धर्म का पालन तब स्वदेश रक्षार्थ देश का सोया क्षत्रियत्व जागा था राम रूप में प्रकट हुई यह ज्वाला जिसने असुर जलाए आया वाल्मीकि ने जिसको गाया चका चौंध दुनिया ने देखी सीता के सतीत्व की ज्वाला चका चौंध दुनिया ने देखी सीता के सतीत्व की ज्वाला विश्व चकित रह गया देख कर नारी की रक्षा निमित्त जब नर क्या वानर ने भी अपना महाकाल की बलिवेदी पर अगणित होकर नारी की रक्षा निमित्त जब नर क्या वानर ने भी अपना महाकाल की बलिवेदी पर अगणित होकर सस्मित हर्षित शीश चढ़ाया यही आग प्रज्वलित हुई थी यमुना की आकुल आहों से अत्याचार प्रपीड़ित ब्रज के अश्रु सिंधु में बड़वा नलबन यही आग प्रज्वलित हुई थी यमुना की आकुल आहों से अत्याचार प्रपीड़ित ब्रज के अश्रु सिंधु में बड़वा नलबन कौन सह सका माँ का क्रंदन दीन देवकी ने तारा में सुन गाई थी यही आग जो कृष्ण रूप में फूट पड़ी थी जिसको छूकर मां के कर की कड़िया पग की लड़िया चट चट टूट पड़ी थी पांचजन्य का भैरव स्वर सुन तड़प उठा आक्रुद्ध सुदर्शन अर्जुन का गांधीव भीम की गदा धर्म का धर्म डट गया अमर भूमि में समर भूमि में धर्म भूमि में कर्म भूमि में गूंज उठी गीता की वाणी मंगलमय जन जन कल्याणी अपर अजान विश्व ने पाई शीश झुका कर एक धरोहर कौन दार्शनिक दे पाया है अब तक ऐसा जीवन दर्शन कालिंदी के कलकछार पर कृष्ण कंठ से गूंजा जो स्वर अमर राग है अमर राग है कोटि कोटि आकुल हृदयों में सुलग उठी है जो चिनगारी अमर राग है अमर राग है ये पुरानी कविता है शास्त्री का आदेश है कि मैं नए संदर्भ में पढूं आएगी जिसकी हिम्मत हो है कोई हिम्मत वाला हिंद महोदद की छाती में धधकी अपमानों की ज्वाला हिंद महोदद की छाती में धधकी अपमानों की ज्वाला और राजा सेतु हिमाचल मूर्तिमान हृदयों की माला सागर की उत्ताल तरंगों में जीवन का जी भर कंदन सोने की लंका की मिट्टी लख कर भरता आह प्रभंजन शून्य तटों से सर टकराकर पूछ रही सरयू की धारा सगर सुतों से भी बढ़कर मृत आग हुआ क्या भारत सार शून्य तटों से सर टकरा कर पूछ रही सरयू की धारा सगर सुतों से भी बढ़कर क्या आज हुआ अमृत भारत सारा यमुना कहती कहाँ कृष्ण है सरयू कहती राम कहाँ है व्यथित गंदकी पूछ रही है चंद्रगुप्त बलधाम कहाँ है अर्जुन का गांधीव किधर है कहाँ भीम की गदा सो गई किस कोने में पांचजन्य है कहाँ भीष्म की शक्ति खो गई अगणित सीताएं अपरत हैं महावीर निज को पहचानो अपमानित द्रुपदाएं कितनी समरधीर शर को संधानो अलक्षेंद्र को धूल चटाने वाले पौरुष फिर से जागो क्षत्रियत्व विक्रम के जागो चणक पुत्र के निश्चय जागो कोटि कोटि पुत्रों की माता अब भी पीड़ित अपमानित है जो जननी का दुख न मिटाए उन पुत्रों पर भी लानत है लानत उनकी भरी जवानी पर जो सुख की नींद सो रहे लानत है हम कोटि कोटि हैं किंतु किसी के चरण धो रहे अब तक जिस जग ने पग चूमे आज उसी के सम्मुख नत क्यों गौरव मणि खोकर भी मेरे सर्पराज आलस में रत क्यों
गत गौरव का स्वाभिमान ले वर्तमान की ओर निहारो, जो जूठा खाकर पनपा है उसके सम्मुख कर्ण पसारो। पृथ्वी की संतान भिक्षु बन परदेशी का दान न लेगी, गोरों की संतति से पूछो क्या हमको पहचान न लेगी। हम अपने को ही पहचाने, आत्मशक्ति का निश्चय ठाने, पड़े हुए जूठे शिकार को सिंह नहीं जाते हैं खाने। एक हाथ में सृजन दूसरे में हम प्रलय लिए चलते हैं, सभी कीर्ति ज्वाला में जलते हम अंधियारे में जलते हैं। आंखों में वैभव के सपने, पग में तूफानों की गति हो, राष्ट्रभक्ति का द्वार न रुकता, आए जिस जिसकी हिम्मत हो। इसका छंद अलग है, कदम मिलाकर चलना होगा, कदम मिलाकर चलना होगा। बाधा है, आती है, आए घृणा प्रलय की घोर घटाए, पांवों के नीचे अंगारे सर पर बरसे यदि ज्वालाए, निज हाथों से हंसते हंसते आग लगाकर चलना होगा, कदम मिलाकर चलना होगा। बाधाएं आती है, आए घृणा प्रलय की घोर घटाए, पांवों के नीचे अंगारे सर पर बरसे यदि ज्वालाए, निज हाथों से हंसते हंसते आग लगाकर चलना होगा, कदम मिलाकर। हास्य रुदन में तूफानों में, ये शब्दावली पर ध्यान दीजिए। हास्य रुदन में तूफानों में, अमर संख्यक बलिदानों में, उद्यानों में, वीरानों में, अपमानों में, सम्मानों में, उन्नत मस्तक उभरा सीना, पीड़ाओं में पलना होगा, कदम मिलाकर चलना होगा। अंधियारे में, उजियारे में, अंधकार में, कलकछार में, बीच धार में, घोर घड़ा में, भूत प्यार में, क्षणिक जीत में, दीर्घ हार में, जीवन के शत शत आकर्षक अरमानों को दलना होगा, कदम मिलाकर चलना होगा। सम्मुख फैला अमर ध्येय पथ, सम्मुख फैला अमर ध्येय पथ, प्रगति चिरंतन कैसी इतिहत, सुस्मित हर्षित कैसे श्रमश्रत, असफल सफल समान मनोरथ, सब कुछ देकर कुछ न मांगते पावस बनकर ढलना होगा, कदम मिलाकर चलना। कुछ कांटों से सज्जित जीवन, कुछ कांटों से सज्जित जीवन, प्रखर प्यार से वंचित यौवन, नीरवता से मुखरित मधुवन, परहित अर्पित अपना तन मन, जीवन को शत शत आहुति में जलना होगा, गलना होगा, कदम मिलाकर चलिए। अब एक और पुरानी कविता है, नए संदर्भ में आप देखें, संघ के संबंध में, कोट चरण बढ़ रहे ध्येय की ओर निरंतर, कोट चरण बढ़ रहे ध्येय की ओर निरंतर, केशव के आजीवन तप की यह पवित्रतम धारा, सात सहस ही नहीं, सात सहस ही नहीं, तरेगा इससे भारत सारा, यह नवगंगा तोड़ चली है बाधाओं की कारा, एक जन्म क्या यहाँ पूर्ण पशुबल ने सिर दे मारा, भू पर नहीं कोटि हृदयों में इसकी धार प्रबल है, इसे बांध रखने का पापी यत्न हुआ निष्फल है, तोड़ हिमालय चीर जटाए चली सिंधु की ओर, नगर प्राम नगर ग्राम पुर डगर डुबाती इसका ओर न छोर, किसने ऐसा दूध पिया जो रोके गति तूफानी, यह जीवन का ज्वार चली उफनाती प्रखर जवानी, युवक हार जाते हैं लेकिन यौवन कभी न हारा, एक निमिष की बात नहीं है जिन संघर्ष हमारा, पृथ्वीराज की आंखें जाती स्वप्न न उनके जाते, भर जाते हैं घाव दाग पर सदा मिट रह जाते, यह जनगंगा जन जीवन का कलमश कलुष भाती, जो डूबा से पार हो गया मुक्ति लुटाती जाती, मृत में जीवन और जीवितों में ज्वाला सुलगाती, भ्रष्ट भद्र माँ के मंदिर को पुनः पवित्र बनाती, इसके सम्मुख सम्राटों के मस्तक नत होने को, इसके तट पर राज्य बिगड़ने को बनने को, पुण्य पूर्वजों के पौरुष का यह प्रतिफल है, पुण्य पूर्वजों के पौरुष का यह प्रतिफल है, सृष्टि काल का स्नेह प्रलय का आकुल जल है, कोट बिंदु बह रहे सिंधु का आगम रूप धर, कोट चरण बढ़ रहे ध्येय की ओर निरंतर, यह परंपरा का प्रवाह है कभी न खंडित होगा,
यह परंपरा का प्रवाह है, कभी न खंडित होगा। पुत्रों के बल पर ही माँ का मस्तक मंडित होगा। वह कपूत है जिसके रहते माँ की दीन दशा हो, वह कपूत है जिसके रहते माँ की दीन दशा हो। शत भाई का घर उजाड़ता जिसका महल बसा हो। घर का दीपक व्यर्थ मात्र मंदिर में जब अंधियारा, कैसा हास विलास के जब तक बना हुआ बंटवारा। किस बेटे ने माँ के टुकड़े करके दीप जलाए, किस बेटे ने माँ के टुकड़े करके दीप जलाए। किसने भाई की समाधि पर ऊंचे महल बनाए, चिता भस्म पर किसने सुख के स्वर्णिम साज सजाए। किसने लाखों के विनाश पर जय के वाद्य बजाए। किस कपूत ने टूट पलचनद को कर डाला लाल, किसके पापों का प्रतिफल है भोग रहा बंगाल। किस कपूत ने पूत पंचनद को कर डाला लाल, किसके पापों का प्रतिफल है भोग रहा बंगाल। किसने आग लगाकर अपने घर में किया उजाला, किसने निज का सुख खरीद माँ का विक्रय कर डाला। शश श्यामला स्वर्ण भूमि क्यों हुई आज कंगाल, किसके कारण देव भूमि ने आज अभाव अकाल। जग जननी ने भीख मांगने का दुर्दिन क्यों देखा, पुत्रों के पापों का फल है यह नियति का लेखा। जग जननी ने भीख मांगने का दुर्दिन क्यों देखा, पुत्रों के पापों का फल है यह नियति का लेखा। सूर्य गिर गया अंधकार में ठोकर खाकर, इन पंक्तियों के ऊपर ध्यान दीजिए। सूर्य गिर गया अंधकार में ठोकर खाकर, भीख मांगता है कुबेर झोली फैलाकर। कण कण को मोहताज कर्ण का देश हो गया, माँ का अंचल द्रुपद सुता का केश हो गया। सूर्य गिर गया अंधकार में ठोकर खाकर, भीख मांगता है कुबेर झोली फैलाकर। कण कण को मोहताज कर्ण का देश हो गया, माँ का अंचल द्रुपद सुता का केश हो गया। जब तक अधरों में नभीन की शोणित प्यास जगेगी, तब तक ओर से अपमानों की ज्वाला नहीं बुझेगी। कोट दीप जल रहे तमसा चीर चीर कर, कोट चरण बढ़ रहे ध्येय की ओर निरंतर। आंसू नहीं श्वेत शोणित की आग मांग है, आंसू नहीं श्वेत शोणित की आग मांग है। कंठ कंठ में मर मिटने का अमित राग है। प्राण पुष्प ही नहीं करो जीवन का अर्पण, अब न सहेंगे जननी के केशों का कर्षण। कंटक पथ पर पांव बढ़ाते गाते जाना, हर बाजी पर हमें यहाँ सर्वस्व लगाना। जन्म मरण का खेल अनूठा, इसमें हार नहीं है। वह क्या चल पाएगा जिसको पथ से प्यार नहीं। बीते वर्ष अनेक पंथ पर राही एक चला था, अंधकार का वक्ष चीर कर दीपक एक जला था। दैन्य दास्य का पंख दबाकर शतदल कमल खिला था। काल रात्रि को भेद ज्योति का प्रखर पुंज निकला था। पथ पर चलते चलते ही वह राह बन गया, पथ पर चलते चलते ही वह राह बन गया। तिल तिल कर जलते जलते ही दाह बन गया। वह कैसा था भक्त स्वयं भगवान बन गया, कुंभकार की कृति होकर निर्माण बन गया। पथ पर चलते चलते ही वह राह बन गया। तिल तिल कर जलते जलते ही दाह बन गया। वह कैसा था भक्त स्वयं भगवान बन गया, कुंभकार की कृति होकर निर्माण बन गया। आज नहीं वह किंतु पंथ पर चरण चिन्ह अंकित है, मनु के वंशज प्रलय काल से क्यों शंकित है। रामकृष्ण यदि गए विवेकानंद शेष है, अभी मूर्ति की पूर्ति शेष है प्राण शेष है। आओ युग के सपनों को साकार करें हम, मृतकों में भी जीवन की हुंकार भरें हम। सबल भुजाओं में रक्षित है नौका की पतवार, चीर चले सागर की छाती पार करें मजदार। ज्ञान केतु लेकर निकला है विजयी शंकर, अब न चलेगा ढोंग दंभ मिथ्या आडंबर। अब न चलेगा राष्ट्र प्रेम का गर्हित सौदा, यह अभिनव चाणक्य न फलने देगा विष का पौधा। तन की शक्ति हृदय की श्रद्धा,
आत्म तेज की धारा, आज जगेगा जग जलने का सोया भाग्य सितारा, कोट पुष्प चढ़ रहे देव के शुभ चरणों पर, कोट चरण बढ़ रहे ध्येय की ओर निरंतर। ये कविता और इस कड़ी में